नंबर 1, दूध और खजूर। बच्चों के मिल्क में खजूर डालने से उनका ग्रोथ एंड उनकी हाइट जल्दी बढ़ती है। नंबर 2, देसी घी। बच्चों के खाने की प्लेट में आधा चम्मच देसी घी ऐड करने से उनका दिमाग तेज बनता है। नंबर 3, ओट्स। बच्चों को नाश्ते में ओट्स खिलाने से पूरा दिन एनर्जी रहती है और पेट साफ रहता है। नंबर 4, नारियल पानी। नारियल पानी देने से बच्चों को शरीर में पानी की कमी नहीं रहती और नंबर 5, शकरकंद। स्वीट पोटैटो। उबला हुआ स्वीट पोटैटो देने से बच्चों की आंखों की रोशनी अच्छे से बढ़ती है और अच्छा वजन बढ़ता है। सेव एंड शेयर दिस।